ओ भाई, इतने सारे समोसे। Eating samosa is injurious to health. Having jalebi is injurious to health. Having बड़ा पाव is dangerous to health. सोचिए, इस तरह से सिगरेट, बीड़ी, तंबाकू जैसे वार्निंग्स अब आपको मिलने वाले हैं समोसा, जलेबी, पकोड़ा, वड़ा पाव और इन सारी चीजों के स्टॉल पर। यस, एज पर द लेटेस्ट न्यूज, इन्हें कहा जाता है शुगर फैट या ट्रांस फैट। ट्रांस फैट और शुगर फैट को कम करने के लिए यस, ये गलत चीजें नहीं है खाने के लिए, पर इसका अति बहुत ज्यादा हानि दे रहा है। 2050 तक आते आते 449 मिलियन इंडियंस अफेक्ट हो जाएंगे ओवरवेट और ओबेसिटी से, और इंडिया सेकेंड लार्जेस्ट यूएस के बाद बन जाएगा इन कंजम्पशन ऑफ शुगर एंड ट्रांस फैट। इस चीज को कम करने के लिए गवर्नमेंट ने ये मुहिम ली है दैट जहां पे भी जलेबी, पकोड़े, समोसे बिक रहे होंगे, वड़ा पाव बिक रहे होंगे, वहां पे ये स्टैट्यूटरी वार्निंग दी जाएगी दैट इन्हें खाना सेहत के लिए हानिकारक है। अब बताइए आप किस तरह से खाएंगे इस चीज को।